दोस्तों क्या आपके फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ बहुत ही कम हो गई है? जब आपने नया नया फ़ोन लिया था तो आवाज़ बिल्कुल सही आ रहा था, लेकिन जैसे जैसे फ़ोन पुराना हो गया है स्पीकर की जो आवाज़ है वो एकदम कम हो गई है, ना के बराबर आ रहा है। जब आप किसी से कॉल पर बात करते हैं तो सामने वाले की आवाज़ आपको सुनाई नहीं देती, एकदम आवाज़ आता ही नहीं है। या फिर जब आप अपने मोबाइल में यूट्यूब पर गाना बजाते हो या फिर कोई भी मूवी देखते हो तो ऐसे में आवाज़ एकदम ना के बराबर आ रहा है। ऐसे में आप सोच रहे हो अपने मोबाइल का स्पीकर चेंज करवाने की या फिर ठीक करवाने की, तो ये सब करवाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा खतरनाक ट्रिक बताने वाला हूं जिससे दोस्तों आप अपने फ़ोन के स्पीकर को एकदम नए जैसा कर सकते हैं, यानी कि दोस्तों एकदम डीजे जैसा बना सकते हैं। आपको नया स्पीकर लगवाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आपका यही जो स्पीकर है दोस्तों इतना तेज बजने लगेगा कि आपको लगेगा कि आपके फ़ोन का स्पीकर नया हो गया है। समझ रहे हो? इतनी कमाल की ट्रिक बताऊंगा, 100% एकदम तेज आवाज़ आने लगेगा। तो उसके लिए बस आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप अपने मोबाइल के स्पीकर की जो आवाज़ है उसे पहले जैसा एकदम नए जैसा बनाएंगे। ठीक है, जैसे आपने नया नया फ़ोन लिया था तो आवाज़ बिल्कुल सही आता था, बिल्कुल वैसा कैसे करेंगे। ठीक है, इसके लिए मैं आपको बहुत ही कमाल की यूज़फुल ट्रिक बताऊंगा। और एक बात दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता देना चाहता हूँ कि इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको ट्रिक बताऊँगा इस ट्रिक को आप किसी भी कंपनी के मोबाइल फ़ोन में इस्तेमाल कर सकते हैं। MI हो गया या फिर रेडमी का फ़ोन हो गया या फिर वीवो ओप्पो हो गया, आईकू का फ़ोन हो गया। ठीक है, कोई भी कंपनी का फ़ोन हो, सभी फ़ोन पर दोस्तों ये ट्रिक काम करेगा। ठीक है, सैमसंग इन्फिनिक्स पर भी काम करेगा। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल में स्पीकर की आवाज़ को सही करने के लिए एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, ये वाला। ठीक है, अब कई लोग यहाँ पर ऐप को देखते ही फटाक से डाउनलोड करने चले जाएंगे, तो ये चीज़ दोस्तों आपको नहीं करना है। इस ऐप के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। ठीक है, उसके बाद ही दोस्तों आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो पूरी तरह से ठीक होगा, एकदम नए जैसा हो जाएगा। ठीक है, तो सभी सेटिंग को आपको देख कर जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको इसे इंस्टॉल करना है अपने मोबाइल के अंदर। तो सबसे पहले हम इसे क्या कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। ओपन करेंगे तो इस तरह से दोस्तों ये छोटा सा ही ओपन होता है, पूरा मतलब कि स्क्रीन पर ओपन नहीं होता है। अब इसे ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर कॉर्नर में सेटिंग दिया है, इस पर क्लिक करना है। सेटिंग्स आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल में ये जो सेटिंग है इस ऐप का ये ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों दिया है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे 10% से लेकर 100% तक ये होता है और ये बाय डिफ़ॉल्ट 60% पर सेट आएगा। ठीक है, तो इसे दोस्तों आपको चेंज करना है, 60% से हटाकर इसे आपको 80% कर देना है। जैसा कि यहाँ पर आप देख लीजिए हमने इसे 80% पर कर दिया। तो ये चीज़ दोस्तों आपको सबसे पहले कर लेना है, ये जरूरी सेटिंग है। ठीक है, ये सेटिंग करने के बाद अब आपको यहाँ से जो है बैक कर देना है। यहाँ पर जो सेटिंग करना था वो यहाँ पर हमने कंप्लीट कर लिया। ठीक है, कंप्लीट करने के बाद दोस्तों अब जो मेन चीज़ स्टार्ट होगा वो यहाँ पर शुरू होगा। ठीक है, अब ऊपर वाला ये जो लाइन आप देख रहे हो ये वॉल्यूम का है। आप इसे दोस्तों कितना भी कर सकते हो, पूरा 100% कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जो मेन चीज़ है दोस्तों वो यहाँ पर बूस्ट वाला है। ठीक है, ये जो बूस्ट वाला लाइन देख रहे हो इसे दोस्तों आपको पहले स्टार्टिंग में ना 20% पर सेट करना है। ठीक है, 20% पर सेट करने के बाद अब आपको अपने मोबाइल में 2-4 गाने बजाने हैं और देखना है कि आपके फ़ोन के स्पीकर की जो आवाज़ है वो कितना ज़्यादा बढ़ा है। ठीक है, अगर 20% पर भी दोस्तों आपको अच्छा आवाज़ आने लग गया है, मतलब कि आपको लगता है कि पहले जैसा नया हो गया है, तो ऐसे में दोस्तों आपको आगे इसे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, इन केस अगर आपके मोबाइल में 20% पर भी आवाज़ सही नहीं आ रहा है तो ऐसे में आप इसे क्या करेंगे 10% और बढ़ा देंगे, यानी कि 30% पर कर देंगे। ठीक है, इसी प्रकार से दोस्तों आपको अपने मोबाइल में इसे बढ़ाना है। कई लोग क्या करते हैं एक साथ पूरा फुल कर देते, तो ये चीज़ करने से दोस्तों हो सकता है आपके फ़ोन का जो स्पीकर है वो और ज़्यादा ख़राब हो जाए। ठीक है, तो ये चीज़ आपको नहीं करना है। जैसे मैं यहाँ पर बता रहा हूँ ना, सेम चीज़ आपको करना है। पहले 20% बढ़ाना है, 30% करना है, 40% करना है, ऐसे करके दोस्तों आपको जो है यहाँ पर बूस्ट करना है। और जब आपको लगे कि एकदम परफेक्ट आवाज़ आने लग गया है तो इसे आपको बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। समझ गए? तो इसे आप मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों आप 40-50% से ऊपर मत जाना, मैं यही आपको सजेस्ट करूँगा। ठीक है, इसे आप 40-50% तक ही सेट करना। तो इतना करने के बाद दोस्तों गारंटी देता हूँ आपके फ़ोन के जो स्पीकर है ये जो ख़राब हो गया है इससे दोस्तों बिल्कुल सही आवाज़ आने लगेगा, एकदम जैसे आपने नया नया फ़ोन लिया था ना
तेज आवाज़ आता था बिल्कुल वैसा आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। समझ गए? तो ये है दोस्तों ये ट्रिक जिससे आपको अपने मोबाइल में लगाना है, जिससे जो आवाज़ है वो एकदम बिल्कुल नए स्पीकर जैसा आना शुरू हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं ये जो ऐप है इसे आप कैसे अपने मोबाइल में इंस्टॉल करेंगे। तो उसके लिए भाई आपको ये प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको वॉल्यूम बूस्टर गुड लिखकर ये सर्च करना है, नाम आप देख सकते हो, ठीक है। और ये सबसे ऊपर ही ऐप आ जाएगा, इसे आपको इंस्टॉल करना है। और भाई इसकी रेटिंग आप देख लीजिए, 50 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड किया, ठीक है। एकदम जेन्युइन ऐप मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर कुछ भी ऐसा वैसा ऐप नहीं बता रहा हूँ। इससे आप ट्राई करेंगे तो आपको खुद पता चलेगा। और वीडियो में दोस्तों मैंने जो ये ऐप बताया है इसे सबसे पहले अपने मोबाइल में ट्राई करो। ट्राई करने के बाद दोस्तों अगर आपके फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ बढ़ जाएगा तो नीचे आके कमेंट जरूर करना कि आपके मोबाइल कौन सा था और आवाज़ बढ़ा या फिर नहीं, ठीक है। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।